नमस्कार मो चैनल प्रिंस असिल पॉइंट को पुणी थे आपण स्वागत। तो आपण मैंने थंबनेल देखी निहाती बुझीपारे जे आम ऑनलाइन रे कुकुड़ा ऑर्डर करिया बेले केमिति ठकामीर शिकार होता आ कहीं ठकामीर शिकार होता कौन कले ठकामीर आम बर्ती पारिबा आ ठकामीर पड़वा नहीं बा आमर पैसा किसी नष्ट हो ना आम कुकुड़ा कौन कले कौन प्रोसेस रे ऑर्डर कले आम कुकुड़ा घर पाखे बसी आराम से पाइपर। तो बर्तमान देखो ऑनलाइन जुग तो आपण मैंने सब स्थान को जाई सब माने निजर चॉइस मुताबिक कुकुड़ा आनी पारिबे नहीं किंतु आपन को ऑनलाइन ऑर्डर करिया पई पड़िबो। तो विभिन्न प्रकार यूट्यूब रे मध्य चैनल खोला जाइछि तेणु केमिति कोन ऑर्डर कले आपण माने सुरक्षा पैसा जो अच्छी तार सुरक्षा हो पार आपण घरे आसी कुकुड़ा पहुँचो। बहुत चैनल आसी बहुत प्रकार फ्रॉड आछि मो पाखु भी कॉल आछि तो लोकनकर भरोसा हो नहीं। तो केमती कौन करवा जहाँकि सेफ्रे आम पैसा दे कुकुड़ा आनीपर। तो चलते देखिए वीडियोटी इनफॉर्मेटिव हो चैनल टी को वीडियोटी को देखा पूर्व आप चैनल टी को लाइक करेंगे शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे। तो चलते देखा। तो मुझे किसी दिग कथा आलोचना करी गोटे गोटे कर भल भाव में बुझे। तो देखु आम कुकुड़ाटी ऑर्डर करिया साधारणतः देखिए आम ऑनलाइन ऑर्डर कला बेले यूट्यूब चैनल बा फेसबुक रे देखिकी ऑर्डर कर। तो आम कौन करूँ फेसबुक रे प्रोफाइल देखिले बा फेसबुक रे आपणकर जो हिस्ट्री माने स्टोरी देखिले स्टोरी देखिकी ऑर्डर कले बा आपण मानकर जो यूट्यूब तो यूट्यूब बा फेसबुक रे आपण माने ऑर्डर कर देखिले नंबर आनले नंबर लगेले डिटेल्स पचारे तापरे कुकुड़ार रेट पचारे तापर ऑर्डर कले। तो यहाँ सब ठीक अच्छे किंतु आपण मैंने भितर किसी जिनस मिस कर मु भावुची कहीं बहुत कंप्लेन आमती एमती होची आम कहीं आपण मान पैसा दवा। तो देखो फेसबुक रे दयाकोरी ऑर्डर करा बेले बेसी फ्रॉड होची फेसबुक रे कहीं ना फेसबुक रे फॉल्स ना रे आपण प्रोफाइल खोली पारिबे। फॉल्स ना रे प्रोफाइल खोलिकी आपण अलगा नंबर मध्य देकी से लोक ठकौन मु कहूँ जे समस्ते फेसबुक रे फॉल्स नंबर दौरान तेणु फेसबुक प्रति टिके सावधान अधिक रे। किंतु यूट्यूब रे देखंतु जदि आपणकर किसी भी फॉल्स दौरान फॉल्स अर्थ जो मैंने यूट्यूब करुँच से मैंने जानते फ्यूचर एटा मोनेटाइजेशन हम तेणु हुए तो तांको नारे बा तांको फैमिली मेंबर्स नारे करथिबे तेणु यूट्यूब रे प्रायतः फ्रॉड कम हम नुहे कि होउनी कम होउची ठीक अच्छे। तो यूट्यूब रे देखिकी किणबे आपण बेटर हम फेसबुक अपेक्षा जदि रेपुटेड लोक अच्छी कहीं आपड़ कि प्रथम रू क्या रेकमेंड करेंगे फेसबुक रू किसी असुविधा नहीं। यहाँ गोटे फास्ट टिप। सेकेंड आउ कौन कौन देखिए देखूँ मुझे गोटे गोटे कर कहूँ आउ देखूँ जहाँ को जहाँ पाखु आप चॉइस करके आणवे यूट्यूब रे पिक्चर देखले ताको आप कौन कले व्हाट्सएप रे कौन कर व्हाट्सएप रे आपण ताको पिक्चर मागुंट जे कुकुड़ार वीडियो की फोटो मागुंट। तो बहुत लोग फोटो मागन देखो फोटोटा को एडिटिंग करेंगे मुझे आउ क्या पाखु आणिकी फोटो देदेवी आउ कहार कुकुड़ा आणिकी फोटो देदेवी जदि आपंकर चॉइस है मुझे कुकुड़ा को पुणी से लोक पाखु आनी आपको दे पारे हुए तो से फोटोटा को एडिटिंग करके मोर जदि किसी ठकिबार चक्कर थी आपको दे न पारे तेणु फोटोटा को बेसी भरोसा करवा नहीं। वीडियो ठीक अच्छे जदि वीडियो कहीं ठीक कथा कहूँ वीडियो फोटो अपेक्षा बेसी रिलायबल कहीं वीडियोटा को एडिटिंग करहब ना अर्थात एडिटिंग अर्थ वीडियो जो जो प्रकार कुकुड़ार जो स्ट्रक्चरटा थी आप चेंज करेंगे ना किंतु फोटो ताको एडिटिंग कर चेंज कर हुए यहाँ गोटे कथा। द्वितीय कथा व्हाट्सएप आप जो जहाँ पाखर आणवे पाखे वीडियो कॉलिंग करूँ ताको वीडियो कॉलिंग करके आइदर कुकुड़ा देखापी कहतु बा तार जगह देखापी कहतु बा तार विशेषकर यूट्यूब रे वीडियो बनैला बेले बा फेसबुक रे वीडियो बनैला बेले कहीं तार फेस देखाती ना ठीक अच्छे मु कहूनी जे फेस देखाती ना माने से जेन्युइन नुहे से कथा कहूनी किंतु आप जो लोक जदि यूट्यूब रे वीडियो बनाउछन तार फेस देखौ नांती ताहले आपण तांकू प्राइवेट तांकर व्हाट्सएप कॉलिंग करी तांकर फेस देखंतु ठीक अच्छे। यूट्यूब रे जदि फेस देखौछंती ताहले आउरी भल कथा कहीं फेस देखेला परे आपण जानिथिबे आजिकल सोशल मीडिया हलानी तो सोशल मीडिया आप फेस देखिकी तांको नाम अनुसार चिन्ह पारे नाम केमती पाइबे सेटा मु पर स्टेप रे कहबी ठीक अच्छे। तो आपण माने फेस देखिकी जो माने फेस देखछन ताको बेसी रिलायबल बोली धरिबे ठीक अच्छे।
तापर वीडियो कॉलिंग करियो व्हाट्सएप रे वीडियो कॉलिंग करी तांकर फेस देखिबे कुकुड़ा कोठी रहउची देखिबे बा कुकुड़ा एक्चुअली अछि ना नहीं देखिबे ठीक अछि तो जेन्युइन जानि परिबे तापर आ गुटे मैटर होची लाइव लोकेशन तांको जते बेले कुकुड़ा देखिले तो तापर स्टेप रे कोन करिवे तांको संगे संगे कहबे लाइव लोकेशन पठांतु जो लोकेशन से देइथिबो तार व्हाट्सएप रे आपण लाइव लोकेशन पठाइते कहबे व्हाट्सएप रे संगे संगे कहबे काहे ना जदि आपण परवर्ती मुहूर्त रे कोन थिबो तो से अन्य कोन जाकु जाई कि निजर लाइव लोकेशन दे पारंती तेणु जोठी देखिए से सांगे सांग विदिन फ्यू मिनिट्स आप कहे लाइव लोकेशन दवापाई तो आपको लाइव लोकेशन पठेदेव ठीक अच्छे ताहले जानवे ठीक अच्छे तापर आपण तार नाम केमती पाइबे देखो नाम पचारि पारे ठीक अच्छे जदि भी आप जानते से लोक कौन ठीक कहूँ कि भूल कहूँ कौन कथा तो ताकू आपण तार फेसबुक प्रोफाइल दवापाई कहे फेसबुक रे आपण कौ नाम रे अच्छी फेसबुक प्रोफाइल वो तो यही जो वीडियोटी मुझे बनाऊँगी किसी लोक खराब लगिपे कहीं जो मैंने जेन्युइन कम करूना हे तो खराब लगिपे कि मोर कम हो जो मैंने प्रकृत कुकुड़ा कि ठकामी के खराब लगता आप निजे को निजे भावतु जेन्युइन जन बिजनेस कर भल जो मैंने जेन्युइन बिजनेस कर लोक हे तो बिक्री कम हो किसी फ्रॉड कर जो मैंने से जेन्युइन बिजनेस जो मैंने कर सेलिंग कमी जाउछि तेणु मोर ये वीडियो बनवार कारण हूँ जो मैंने प्रकृत में चाषी से प्रोटेक्शन देवा मोर काम तेणु आप फेसबुक प्रोफाइल पचारे कौ नाम रे अच्छी ठीक अच्छे अच्छा फेसबुक प्रोफाइल भी सी जब सपोज भूल नाम केबे दबनी कहीं फेसबुक प्रोफाइल रे तांकर फोटो भी थिवा दरकार फोटो रहिले भल जदि अलग कहारी फोटो भी लगाते लोक फेसबुक प्रोफाइल रे ताले ठीक अच्छे सी भी कहे ना जे मोर ये फोटोटा अच्छी फेसबुक रे देखंतु ठीक अच्छे बर्तमान प्रोफाइल सब लॉक कर रखुंट विशेषकर देखिए जो मैंने फेसबुक प्रोफाइल लॉक कर रखुंट जो मैंने विशेषकर माने ठकौंट लोक अधिकांश मुझे कहूँ समस्ते लॉक कर समस्ते ठकौंट जो मैंने ठकौंट जाशुणी फेसबुक प्रोफाइल लॉक कर रखुंट आप किसी डिटेल्स पाइबे ना ठीक अच्छे तो फेसबुक प्रोफाइल मांगे तापर देखिए नाम केमती जानवे ठीक कि ना देखो फेसबुक प्रोफाइल व्हाट्सएप रे जो नाम सी आपको कही कॉलिंग करके मोबाइल नामटा कही मैच कर निश्चय पूरा पूरा नाम संपूर्ण नाम ठीक अच्छे सहित आपड़ जब चाहिए डिटेल एड्रेस ना गाँ ठिकाना माने जहाँ भी अच्छी गाँ डिस्ट्रिक्ट कौटी तार ब्लॉक कौटी सब जिनस मागिपारे ठीक अच्छे नेक्स्ट तो ना गाँ ठिकाना मागिला आप कन्फर्म हो गले यही लुकटी यही लोकेशन रे अच्छी यही जगह तार फार्म ठीक अच्छे तापर सेकेंड हूँ मोबाइल नंबर तो कॉल करिए माने मोबाइल नंबर निश्चय पाई सारी ठीक अच्छे आ गोटे बढ़िया ट्रिक्स आपण मानक बतैबी जदि तार नाम जानी पारना तो आउ कौन अच्छे आम गोटे कथा हूँ आपड़ एक्साइटेड हो गोटे जिनस कम रे दौर लोक फसती लोभ पाई ठीक अच्छे मुझे भी मोर रिसर्च कहूँ जो मैंने ठकुंट लोभ पाई कौन पाई ना लोभ पाई कहीं ठकुंट ना देखिए पेराडोबिक बा कॉस्टली कुकुड़ा गुड़ाक देखिए बड़ कुकुड़ा 3000 4000 एमती दौरान आपण मैंने भल भाव देखूँ गोल्ड सोना केबे सस्तार मिले भल जिनस के सस्तार मिले से मैंने पिक्चर आउ क्या आणिकी फेसबुक प्रोफाइल पकाउछंती सस्ता रेट कहते आपण मैंने कॉल कर सारापर पैसा एडभांस पठाउछंती आउ एडभांस पर आउ देखा पाइबेनी मोबाइल ऑफ आपणकर मोबाइल स्विच ऑफ कर दउछंती बा अलग क्या नंबर दूसरी से उठाऊना तो आपण मैंने कौन प्रकार पाइबे ना तो मुझे जो ट्रिक्स कहली नाम केमती जानवे तो देखो सी जो फोन पे यूज कर सपोज फोन पे यूज कर फोन पे आप तार मोबाइल नंबरटा मारिदेवे ठीक अच्छे आपड़ तो पैसा पठेले फोन पे जेकोसी यूपीआई एप्रे पठेबे तो फोन पे तार मोबाइल नंबर मारिदेवे सपोज तार मोबाइल नंबर अच्छी 9047 एमती अच्छी ठीक अच्छे यही नंबरटा आप सेंड मनी ऑप्शन गोटे अच्छी मोबाइल नंबर मारिकी वेरीफाई करदे वेरीफाई कले तार नाम धर एबीसी बाहर तार डिटेल्स नाम बाहर बा जो ऑर्गेनाइजेशन ना थी बाहर तार नाम जदि मैच करियाला जानवे से लोकटे जो नामटा कही फेसबुक प्रोफाइल जहाँ जहाँ कही सब मैच करुच्ची तो आपण मैंने निश्चय जापर से लोकटा जेन्युइन कि नुहे तो आप तार ना पाइगले आड्रेस पाइगले मोबाइल नंबर पाइगले लाइव लोकेशन पाइगले तार वीडियो सब कॉलिंग करी
ଦେଖିନେଲେ ठीक अच्छे आउ गोटे कौन करें जदि तार ऑप्शनल हे तो समस्त ऑप्शनल नंबर न थी पारे जदि तार एक्स्ट्रा नंबर कौन अच्छी सेकेंडरी नंबर जेटा कहते जो सेकेंडरी नंबर अच्छी द्वितीय नंबर आउ कि गोटे नंबर छाड़ी आउ कि अच्छी सेटा भी आप मागिपारे ठीक अच्छे तापर कहीदेली तापर एड्रेस भी कहले तापर नेक्स्ट आसला डेलीवरी पैसा पठेला डेलीवरी आसला डेलीवरी बेले आपण मैंने बहुत लोग कौन कर माने बहुत थर कॉल कर बहुत थर मेसेज कर पठाओ सेटा पठाओ किसी माने आप डेलीवरी बेले जदि आप कहे पैकिंग वीडियो पठाओ मु पैकिंग करने जीवी कुकुड़ा को रखीदेवी वीडियो पठेदेवी आप पैसा पठेदेवे किंतु मु देविनी तापर कौन करें ठीक अच्छे मुझे कहूँ जेन्युइन कथा तो लोक रागी पारती से मोर किसी आसबार नहीं तो आपड़ जदि सेमती करेंगे किसी फायदा हेनी आपड़ जदि सेमती डेलीवरी बेले किसी एक्स्ट्रा जानापी चाहते से लोक को कहतु आप बस स्टैंड की जो पठेब बस स्टैंड हो रेलवे स्टेशन हो सेठू जाकि कुकुड़ा पैकिंग करके नहीं आपको वीडियो कर जे मुझे अच्छी देख मु बस स्टैंड अच्छी ये अच्छी मो कुकुड़ा पाखे अच्छी मुझे जगह अच्छी सेमती आपड़ करेंगे वीडियो कॉलिंग करके बस स्टैंड बा ये पाखे देखी पारे ठीक अच्छे तो यही सब कम जदि आप करेंगे ताले आपणकर फ्रॉड रु शिकार हेबे नहीं आ गोटे कथा मन रखिए सस्ता जिनस माने दामी जिनस के कम रेट रे मिले ना जो मैंने मत भी कॉल करती एते रेट आपण मैंने जानतु तमिलनाडु जिनस आणतु आपने देखूँ एटा गोटे फैंसी बार्ड तो यहाँ जेहेतु डिमांड अधिका सप्लाई कम तेणु यार रेट अधिका तेणु ए किसी कहबार नहीं तो आपण मैंने जो सस्तार पाँच आईदर से लोक आपण को माने ठकुची विभिन्न प्रकार एडिटिंग वीडियो करके अलग फोटो वीडियो देकी ठकुची बा से लोक नुआ लोक जानी बा बिक्री करि पारनी एमती किछि हितिबो तापर प्रोडक्शन अधिका हितिबो एमती किछि हितिबो आपनको हयतो देई पारे किंतु रेगुलर बेसिस रे कम रेट रे आपण केबे भी पाइबे नाही गुटे अधे पाई पारंती कहा पाखरु किंतु रेगुलर बेसिस रे केबे भी पाइबे नाही तो यही सब दिग प्रति ध्यान देले आपण माने फ्रॉड रक्षा कर पारे आउ थे आपको रिक्वेस्ट करी जदि वीडियोटी भल लगी ताले लाइक करूँ शेयर करूँ और सब्सक्राइब करूँ एमती वीडियो नहीं मु पुणी आसबि आज पर्यटन ये रोची नमस्कार।